महेंद्र सिंह धोनी, जिन्होंने बिजली की रफ्तार से स्टंपिंग करके बड़े बड़े बल्लेबाजों को आउट किया है। पहला साल 2018 में ओडीआई सीरीज के दौरान वेस्टइंडीज के खिलाड़ी कीमो पॉल को मात्र 0.08 सेकंड में स्टंप आउट करके पवेलियन भेजा था। दूसरा साल 2012 में ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ T20 मैच में धोनी ने 0.09 सेकंड में मिचेल मार्श को आउट किया था। तीसरा साल 2023 में आईपीएल के फाइनल मैच के दौरान गुजरात टाइटंस के खिलाड़ी शुभम गिल को धोनी ने 0.12 सेकंड में स्टंपिंग करके आउट कर दिया था। आपको धोनी का कौन सा स्टंपिंग अच्छा लगा, कमेंट करके जरूर बताएं।